एक दिन बिल्ली धूप में मज़े से लेटी हुई थी, तभी कुछ खुसर फुसर सुनाई दी। ये था लालची चूहा जो सारा पनीर चुरा कर भाग रहा था। चूहा इतना खाता गया कि इसका पेट गोल सा हो गया। बिल्ली ने जब इसको देखा तो आहिस्ता आहिस्ता इसके पीछे चल पड़ी। चूहा इतना लालची हो चुका था कि दौड़ भी न सका। बिल्ली ने उसे पकड़ ही लिया, लेकिन हमारी बिल्ली ने कहा, अगली बार लालच मत करना, और चूहे को छोड़ दिया। चूहा शर्मिंदा हुआ और सारी पनीर बिल्ली को वापस रख दिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।